तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। आज एक नए लेसन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारी बाइक, अभी देख रहे हैं बरसात का दिन है, पानी जगह जगह जमे हुए हैं रोड पे। मैं जब भी ब्रेक अप्लाई कर रहा हूं, आप देख सकते हैं कि यहाँ हमारे बाइक से जो है वो आवाज़ निकल रही है। ये देख सकते हैं, जब भी मैं ब्रेक अप्लाई कर रहा हूँ हमारी ब्रेक जो है वो आवाज़ करती है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ चलते चलते कि किस तरह से आप इस बाइक के जो ब्रेक है उस चीज़ को, जो आवाज़ निकाल रही है उस चीज़ को आप किस तरह से सही कर सकते हैं। जनरली देखा जाता है कि ये चीज़ें जो है वो बरसात में ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती है। चलिए इसको ओवरकम करते हैं। दोस्तों मेनली इसके दो कारण होते हैं। पहला कारण तो काफ़ी मामूली सा है जो मेरे साथ हो रहा है। मेरे ब्रेक शू में पानी चला गया है। मैं 10-20 बार ब्रेक अप्लाई करूंगा, फ्रिक्शन होगा, हीट प्रोड्यूस होगा, तो ऑटोमेटिक ये आवाज़ें जो है वो गायब हो जाएंगी। और दूसरे केस जो है वो थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, जिसमें कि आपको आपके ब्रेक शू को खोल करके, चूँकि ब्रेक शू इस्तेमाल करते करते जो है वो घिस जाता है, चिकना हो जाता है, तो वो फिर आवाज़ करने लगता है। तो उसको हेक्सा ब्लेड से आप खुरद सकते हैं। ब्रेक शू किस तरह से खोलना है और किस तरह से चेक करना है, चेक करने वाला वीडियो तो मेरे चैनल पे आ गया है। किस तरह से घिसते हैं वो वीडियो जो है वो आने वाला है, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वो घिस सकते हैं। और नहीं तो आपका अगर ब्रेक शू काफ़ी ज़्यादा पुराना हो गया है, घिस गया है, तो उस ब्रेक शू को आप चेंज भी कर सकते हैं। किस तरह से आपको चेक करना है कि आपका ब्रेक शू चेंज करने लायक है या फिर नहीं है, वो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा, तो आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। दोस्तों अब आप देख रहे हैं हमारा जो बाइक आवाज़ कर रहा था, जो ब्रेक, वो अब आवाज़ करना बंद हो गया है। चलिए मैं आपको पहले नज़ारा दिखा देता हूँ इस जगह से, कि काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। आपको मैं दिखा देता हूँ कि किस तरह से जो है वो ये चीज़ें जो है वो, ये देखिए मैं ब्रेक लगा रहा हूँ लेकिन जो है वो हमारी ब्रेक जो अब आवाज़ नहीं कर रही है। तो आपने देखा कितनी आसानी से हमने जो है ब्रेक से आने वाले आवाज़ को सॉर्ट आउट किया। और आप इसी तरह के वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक दे करके हमें मोटिवेट अवश्य करें। धन्यवाद।